हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा है अच्छे ही होंगे। आप लोग का हमारे YouTube चैनल टेक वरुण पर स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि मोबाइल के लिए नेम रिंगटोन कैसे बनाएं। तो इसे जानने के लिए हमारे साथ बने रहें और बिना स्किप किए ही इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम किसी ब्राउज़र पर, जैसे हम क्रोम ब्राउज़र पर जा रहे हैं। देखिए, क्रोम ब्राउज़र पर जाते ही हम यहाँ टाइप करेंगे FDMR टाइप करते ही इसको सर्च करेंगे। देखिए सर्चिंग ले रहा है। सर्च होते ही हमारा पेज कुछ इस तरह से खुलेगा। तो सबसे पहले हम नेम रिंगटोन जो ऊपर दिखाई दे रहा है वेबसाइट, उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही FDMR का होम पेज इस तरह से खुलेगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे, करते नीचे देखिए बहुत सारे नाम का through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. सर्च कर देंगे। See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and इसको आप ओपन करके सुन भी सकते हैं। देखिए म्यूजिक में अच्छा है। इसी तरह आप आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू, गुड बाय।